In previous video, we already learned about all the eight planets. Now, we are discussing about the Earth, where we are living. The Earth is the third nearest planet to the Sun. Means according to the serial number, our Earth is at the third number. Means first number for Mercury, second for Venus, and third for Earth. So, it is the third nearest planet of the Sun. In size, it is the fifth largest planet. Means all the eight planets, there is the fifth largest planet of our Earth is the fifth largest planet. It is slightly flattened at the poles. Means both poles, north and south, our Earth is flattened. Means it is not spherical shape. नेक्स्ट चैप्टर में हम उसको रीड करेंगे डिटेल में कि जो हमारी अर्थ है वो स्पेरिकल शेप में नहीं है. स्पेरिकल शेप मीन्स एक फुटबॉल का साइज देखें वो स्पेरिकल शेप होता है, बट हमारी जो अर्थ है अगर हम ग्लोब को देखें तो वो नॉर्थ पोल और साउथ पोल से फ्लैटेंड है, मीन्स थोड़ी सी दबी हुई है. दैट इज वाई इट शेप इज डिस्क्राइब एज अ जियोइड. इसीलिए इस शेप को हम जियोइड बोलते हैं जो कि स्पेरिकल नहीं है और दोनों साइड से फ्लैटेंड है. जियोइड मीन्स एन अर्थ लाइक शेप. मीन्स अर्थ का जो एक शेप है वो एक यूनिक है, इसीलिए उसको जियोइड से इंडिकेट किया गया है कि जियोइड मीन्स अर्थ शेप. इन नेक्स्ट पैराग्राफ अबाउट द अर्थ दैट कंडीशंस फेवरेबल टू सपोर्ट लाइफ आर प्रोबेबली फाउंड ओनली द अर्थ. Means all the condition that is effective or efficient for the life. Means एक life के लिए जो सारी favorable conditions हैं like air, water and other things, these are available on the planet Earth. The Earth is neither too hot nor too cold. Means Earth है वो ना बहुत गर्म है और ना बहुत cold है. It has water and air which are very essential for our survival. Means for a life survival it is very important. There is water and air is very essential. The air was life supporting gases like oxygen. In the air, oxygen is life supporting gas. Because of these reasons, the Earth is a unique planet in the solar system. That's why we call Earth is a unique planet in the solar system. Because there is possibilities of life. From the outer space, the Earth appears blue because its two-thirds surface is covered by water. It is therefore called a blue planet. And also Earth called a blue planet. Why? Because the part of two-third, it is consist water. That's why we call the blue planet, because water color we can assume like a blue. That's why we call Earth is a blue planet also. Next paragraph is the moon. Means in this paragraph hum moon ke bare mein read karenge ki moon kya hai. Our earth has only one satellite, that is the moon. Means moon is a satellite of the earth, that is the moon. Its diameter is only one quarter that of the earth. Means diameter is what? Diameter means distance between two poles. Means if north pole and south pole, there is a distance called diameter. So the diameter of the moon is one quarter of the earth. It appears so because it is nearer to our planet than other celestial bodies. And moon हमें जो size में बड़ा दिखता है तो उसका reason भी same जो मैंने आपको पहले बताया था कि far और near. So moon is the near of the our earth in comparison of other celestial body. It is about 384,400 किलोमीटर away from us. Means moon जो है और earth के बीच का जो difference है वो कितना है? 384,400 किलोमीटर. Now you can compare the distance of the earth from the sun and that from the moon. Means earth and sun के बीच का difference and moon and earth के बीच की जो distance है वो हम differentiate कर सकते हैं easily. Now the moon moves around the earth in about 27 days. Means moon जो earth के surrounding एक round लेता है उसमें कितना time लगता है? 27 days. It takes exactly the same time to complete one spin. As a result, only one side of the moon is visible to us on the earth. Means हम ये सब जानते हैं कि earth भी अपने जो pole पर है वहाँ पर एक spin complete करती है.
मीन्स अपने पोल पर एक जो टिल्टेड उसकी एक्सिस है वहाँ पर उसको 24 डेज लगते हैं कंप्लीट करने में, सॉरी 24 आवर्स लगते हैं अर्थ को अपने एक्सिस पर एक राउंड कंप्लीट करने में, एंड मून को 27 डेज लगते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि मून जो हमें दिखाई देता है वो हमें एक साइड ही दिखाई देती है उसकी। द मून डज नॉट हैव कंडीशंस फेवरेबल फॉर लाइफ, मीन्स जैसे कि अर्थ पर फेवरेबल कंडीशंस है लाइक एयर वाटर, दीज ऑल आर नॉट अवेलेबल ऑन द मून, दैट्स वाई देयर इज नॉट द फेवरेबल कंडीशन फॉर द लाइफ। इट हैज़ माउंटेन्स प्लेन्स एंड डिप्रेशंस ऑन इट्स, मीन्स ऑन द मून वी कैन सी माउंटेन्स प्लेन्स एंड डिप्रेशन, डिप्रेशंस मीन्स हॉलो शेप्स। सरफेस दीज कास्ट शेडो ऑन द मून सरफेस, लुक एट द फुल मून एंड ऑब्जर्व दीज शेडो, वेन वी सी एट द फुल मून नाइट वी कैन सी ऑन द मून दीज ऑल योर इमेजिन दीज ऑल द थिंग्स। नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज एस्ट्रॉइड, वॉट इज एस्ट्रॉइड। अपार्ट फ्रॉम द स्टार्स प्लानिट्स एंड सैटेलाइट्स देयर आर न्यूमरस टाइनी बॉडीज विच ऑल्सो मूव अराउंड द सन, मीन्स प्लानिट्स एंड अदर सेलेस्टियल बॉडीज, और उसके अलावा बहुत सारी सेलेस्टियल बॉडीज होती हैं प्लानिट्स और सैटेलाइट्स के अलावा जो हमें दिखाई देती हैं हमारे सोलर सिस्टम में, वो उनको हम क्या बोलते हैं एस्ट्रॉइड्स। जैसे कि हमने सोलर सिस्टम वाला जो पिक्चर देखा था वहाँ पर एक एस्ट्रॉइड बेल्ट था, एस्ट्रॉइड बेल्ट इन्हीं सारी चीज़ों से मिलकर बना होता है लाइक स्टोन्स गैसेज एंड अदर थिंग, दे आर फाउंड बिटवीन द ऑर्बिट्स ऑफ मार्स एंड जुपिटर, मीन्स मार्स एंड जुपिटर के बीच में जो था वो था एस्ट्रॉइड बेल्ट, मीन्स एस्ट्रॉइड्स वी कैन फाउंड बिटवीन द मार्स एंड जुपिटर प्लानेट। साइंटिस्ट आर ऑफ द व्यू दैट एस्ट्रॉइड आर पार्ट्स ऑफ प्लानेट विच एक्सप्लोडेड मैनी ईयर्स बैक, मीन्स जो एस्ट्रॉइड हैं वो प्लैनेट्स के ही पार्ट हैं जो काफ़ी साल पहले प्लैनेट से अलग हो गए हैं। यहाँ पर हमें एक पिक्चर भी दिया हुआ है एस्ट्रॉइड का, वो हम देख सकते हैं कि एस्ट्रॉइड का ये पिक्चर है, ये कोई भी एक प्लैनेट से जब एस्ट्रॉइड्स निकलते हैं मींस जो पार्ट हैं वहाँ के वो अलग होकर स्टोन के रूप में बाहर निकल जाते हैं, और एस्ट्रॉइड बेल्ट को हम देख सकते हैं कहाँ पर, बिटवीन द मार्स एंड जुपिटर। नाउ मीटियोराइड्स, व्हाट इज मीटियोराइड्स, द स्मॉल पीसेज ऑफ रॉक्स विच मूव्स अराउंड द सन आर कॉल्ड मीटेरॉइड्स, मीन्स मीटेरॉइड्स क्या हैं, वो स्मॉल पीसेज हैं रॉक्स के, मीन्स दे आर द स्मॉल पीसेज ऑफ द रॉक्स विच इज मूविंग अराउंड द सन। समटाइम्स दीज मीटेरॉइड्स कम नियर द अर्थ एंड टेंड टू ड्रॉप अपॉन इट, ड्यूरिंग दिस प्रोसेस ड्यू टू फ्रिक्शन विच इज विद द एयर दे गेट हीटेड अप एंड बर्न, मीन्स समटाइम वी कैन सी दैट सम स्टोन्स दे आर कमिंग टू द अर्थ, मीन्स वो जब अर्थ की तरफ आ रहे होते हैं और फ्रिक्शन की वजह से उनमें हीट और लाइट होती है, मीन्स हमें ऐसा लगता है कि कोई स्टोन है जिस जो बर्न होकर अर्थ की तरफ आ रहा है, तो वो सारी चीज़ें क्या कहलाती हैं मेट्रॉइड्स। इट कॉजेज अ फ्लैश लाइट फ्लैश ऑफ लाइट समटाइम्स अ मीटियोर विदाउट बींग कम्प्लीटली बर्न फॉल्स ऑन द अर्थ एंड क्रिएट अ हॉलो, वेन अ मीटियोराइड कम ऑन द अर्थ दैट इज दैट बिकम अ हॉलो शेप, मीन्स एक हॉलो शेप में कन्वर्ट हो जाता है और वो हमें अर्थ पर ऐसे गिरने के बाद फील होता है। डू यू सी अ विशे whitest board bank like a white glowing path across the sky on a clear starry night, means कभी आपने sky में ऐसा feel किया है कि whitest board के जैसे feel हो रहा है, means जैसे clouds दिख रहे हों जबकि night के time में। It is a cluster of millions of star, means वो क्या है, बहुत सारे millions of star का cluster है, a group है। This band is a Milky Way galaxy, इसको हम क्या बोलते हैं Milky Way galaxy, means Milky Way galaxy is a cluster of millions of stars. Our solar system is a part of the galaxy, means our solar system is a part of galaxy. In ancient India, it was imagined to be a river of light flowing in the sky. Thus, it was named Akash Ganga. Means we also say it is a other name that is Akash Ganga. A galaxy is a huge system of billions of stars. Means we can see in this picture that is Akash Ganga or Milky Way galaxy.
इट इज़ अ मिक्सर ऑफ क्लाउड्स डर्ट्स एंड क्लाउड्स ऑफ डस्ट एंड गैसेज. देयर आर मिलियंस ऑफ सच गैलेक्सीज दैट मेक द यूनिवर्स. मैन मीन्स आप इमेजिन करिए कि यूनिवर्स कितना बड़ा होगा. मीन्स ऐसी बहुत सारी गैलेक्सियाँ हैं जिनसे मिलकर यूनिवर्स बना है. मीन्स यूनिवर्स इज़ द मिक्सचर ऑफ मिलियन ऑफ गैलेक्सीज लाइक मिल्की वे गैलेक्सी इज़ अ वन एग्जाम्पल ऑफ गैलेक्सी. हाउ बिग द यूनिवर्स इज साइंटिस्ट आर स्टिल ट्राइंग टू फाइंड आउट मोर एंड मोर अबाउट इट. वी आर नॉट सर्टेन अबाउट इट्स साइज बट वी नो दैट ऑल ऑफ अस यू एंड आई बिलोंग टू दिस यूनिवर्स. मीन्स आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं कि यूनिवर्स कितना बड़ा है, बट हम इस यूनिवर्स से बिलोंग कर सकते हैं. चाहे वो मैं हूँ या आप हैं, वो सब इस यूनिवर्स का पार्ट हैं. बट यूनिवर्स कितना बड़ा होगा ये हम सिर्फ इमेजिन ही कर सकते हैं. एग्जैक्टली साइंटिस्ट भी उसको फाइंड आउट करने में लगे हुए हैं कि हमारा यूनिवर्स कितना बड़ा है. सो नाउ देयर अवर चैप्टर इज कम्प्लीटेड. So I hope you all understand this chapter very well. Thank you.